The Army plays a pivotal role in harnessing technology to maintain our military readiness and effectiveness. Today's battlefield is a dynamic and complex environment where the convergence of traditional and emerging threats demands innovative solutions. This event has come as we navigate the complexities of the 21st century, where the role of technology in defense has never been more significant. We find ourselves in an era where concepts like artificial intelligence, quantum computing, and cyber warfare are no longer the stuff in science fiction, but a reality. In a world where technology is not an option, but a necessity. In this context, it is essential to acknowledge the role of academia in shaping our technological future. Institutions like IIT Jammu are hubs of innovation where the brightest young minds are nurtured and guided to push the boundaries of what is possible. The collaboration between the Northern Command and IIT Jammu, facilitated by the Society of Indian Defence Manufacturers, is a shining example of the synergy that can be achieved when the defence sector partners with the academia. It is a partnership that holds the promise of transformative breakthroughs. The 3 days of NorthTech Symposium, as has been stated, shall serve as a platform for exchange of ideas, challenging the existing paradigm, and forge new partnerships for our armed forces. The initiative shall also provide a platform to various startups and major players of the defense industries to showcase their latest development in the defense sector. A large number of Indian manufacturers, including MSMEs, the DRDO, DPSUs, have arrived in Jammu to showcase their latest and most advanced weapon and equipment technology at the event. As I mentioned, the exhibition come demonstration is being carried out, co-opting the expertise and services of SIDM and Northern Command of the Indian Army. The main objective of the Northern Tech Symposium 2023 is to augment technological knowledge base of participants and acquaint them with state-of-the-art technologies and commercially off-the-shelf solutions, or the COTS as we say, available in the defense sector. It is with the underlying aim to create awareness of contemporary technologies and hardware solutions available with Indian defense manufacturers under Atmanirbharata to meet ever-evolving dynamics in Northern Command with indigenous, innovative and future-proof technologies. The armed forces, in keeping with the initiatives of the Government of India, are committed to provide the necessary push and impetus to our defense manufacturers. The fact that India's defense exports have risen to an all-time high and that foreign governments are keen to procuring Indian weapons and systems amply establishes the potential that indigenous defense sector holds. The event is expected to enable greater engagements with Indian private sector, R&D organizations, giving an impetus to Atmanirbhar Bharat campaign. The concept of integrated warfare, where the Army, Navy, Air Force and other branches of the armed forces work seamlessly together, is essential in today's complex security environment. We must leverage technology to enhance interoperability and coordination among our forces. Furthermore, the defense sector is not immune to the broader challenges of sustainability and environmental impact. We must seek solutions that not only bolster our national security,
but also mitigate the environmental footprint of our operations. Use of technology must be made in an environmentally conscious manner. Let us embrace this opportunity to push the boundaries of our collective knowledge and pave a way for a safer, more secure world. In closing, I want to express my gratitude to all those who have worked tirelessly to make this event a success. The journey ahead is sure to be both demanding and exhilarating. But I am confident that our shared dedication to advancing technology will lead us to remarkable achievements. Let us harness the power of innovation to build a safer world for generations to come. Thank you for your presence here today, and let us embark on this journey of exploration and advancement together. Thank you. And I now declare the North Tech Symposium 2023 open. Thank you, sir. अगर आप देख सकते हैं, a symbolic inauguration, पिस्तौल से तेजस विमान, ड्रोन से चंद्रयान तक, जल थल और नभ में आत्मनिर्भरता के नए हस्ताक्षर करता हमारा भारत. Can I request you to take your seats for a moment, sir? The three-day mega event, ladies and gentlemen, will herald a new era of synergy in research, development and innovation for the modernization of military. This historical edition will be a milestone towards synergy, spiral development, speedy acquisition and Swadeshi. We shall also have brainstorming technical seminars in line with the theme of this symposium. With this, ladies and gentlemen, once again on behalf of the entire Northern Command IIT Jammu SIDM, we thank each one of you for being part of this inaugural ceremony. A big thank you to all the stakeholders who have congregated to make NTS 2023 a landmark event. We also thank those who have been directly or indirectly associated with NTS 2023. इसी के साथ नॉर्थ टेक सिंपोजियम का उद्घाटन समारोह यही संपन्न होता है. कृपया अपने स्थान पर बने रहें तथा मुख्य अतिथि एवं अन्य. तो आपने देखा किस तरह से नॉर्थ टेक सिंपोजियम का उद्घाटन समारोह जो है वो संपन्न हुआ, और इसमें उपसेना प्रमुख द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था. लेफ्टिनेंट जनरल उपेन द्विवेदी की शिरकत जो है लेफ्टिनेंट जनरल पीएम एमवी सुजीत कुमार का भी संबोधन हुआ था. तो इस तरह से ये अब कार्यक्रम संपन्न हो गया है. आगे बढ़ेंगे. बारामूला से बड़ी खबर है, लश्कर के आतंकी भर्ती मॉड्यूल का पर्दाफाश हुआ है. जी हां, लश्कर के आतंकी भर्ती मॉड्यूल का भंडाफोड़ हुआ है. लश्कर के 3 आतंकी सहयोगी गिरफ्तार किए गए और इनके पास से हथियार भी बरामद किए गए. बारामूला से बड़ी खबर है, जहां लश्कर के आतंकी भर्ती मॉड्यूल का पर्दाफाश हुआ है. लश्कर के 3 आतंकी सहयोगियों को भी गिरफ्तार किया गया इस मौके पर, और साथ ही इनके कब्जे से हथियार भी बरामद किए गए हैं. तो पुलिस की और सुरक्षा एजेंसियों की लगातार ये कोशिश है कि किसी भी तरह से कोई भी गिरोह जम्मू कश्मीर के अमन शांति को अगर मुतासिर करना चाहता है, प्रभावित करना चाहता है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी. फिर चाहे वो कोई मिलिटेंट हो या फिर मिलिटेंट का सहयोगी हो, फिर चाहे वो अंडरग्राउंड हो या ओवरग्राउंड हो, लगातार इस तरह की कार्रवाइयां अंजाम दी जा रही हैं और ऐसे जो भी लोग हैं वो गिरफ्तार भी किए जा रहे हैं. और अगली खबर पटन से है. पटन में श्रीनगर बारामूला राष्ट्रीय राजमार्ग पर संदिग्ध आईईडी जैसी वस्तु मिली. सुरक्षा बल ने उसकी जांच की. सुरक्षा बलों ने उसकी जांच की है, और जांच के बाद जो खबर है उसके मुताबिक अभी अपडेट ये आ रही है कि जांच पूरी हो चुकी है और जो यातायात रोकी गई थी दोनों तरफ से वो यातायात भी अब बहाल कर दी गई है. जो अभी खबरें हैं उसके मुताबिक ये ताजा जानकारी आपको हम दे रहे हैं. तो पटन में श्रीनगर बारामूला राष्ट्रीय राजमार्ग पर संदिग्ध आईईडी जैसी जो वस्तु मिली थी उसे डिफ्यूज कर दिया गया है, और उसकी जांच जो है वो पूरी की गई. लेकिन डिफ्यूज करने के बाद
फिलहाल उसे नकारा बना दिया गया और जो ट्रैफिक है उसे बहाल कर दिया गया है, लेकिन अब उसकी जांच के लिए उसकी जो पुर्जे उसे इकट्ठा कर लिया गया ताकि ये पता लगाया जा सके कि इसमें दरअसल किस तरह के एलिमेंट इसमें शामिल थे, किस तरह की चीजें शामिल थी। शुमाली कश्मीर के बारामूला जिले के हांजीवाड़ा पट्टन इलाके में आज सुबह सिक्योरिटी फोर्सेज को एक मुशतबा शय मिली थी। श्रीनगर बारामूला कौमी शाहरा पर यह मुशतबा शय पाई गई थी। इसके बाद शाहरा पर ट्रैफिक के नकल हमल को रोका गया था। बाद में सिक्योरिटी फोर्सेज के तरफ से वहां पर जब बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड टीम वहां पहुंची तो आपने देखा तस्वीरें, आप देखें BDS यानी बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड ने वहां पहुंचकर उस चीज को नाकारा कर दिया और उसे तबाह कर दिया, उसे नाकारा बना दिया। लेकिन अब ये जांच इसके आगे होती रहेगी, जो उसके जो जरात कुछ मिले होंगे कि दरअसल वो जो धमाका खेज मादा था अगर तो वो क्या था, क्या वो IED था या कुछ और। तो वाजह है कि आज सुबह कौमी शाहरा पर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेज की एक मुश्तरका टीम ने एक मुशतबा शय का पता लगाया था। एक बैग था, मुशतबा बैग की निशानदेही के फौरन बाद ट्रैफिक को रोक दिया गया था दोनों जानिब से और लोगों की नकल हरकत को भी वहां पर रोका गया था। और इस बीच जब बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड वहां पहुंचा तो BDS ने बगैर किसी नुकसान के मुशतबा शय को तबाह कर दिया और शाहरा पर ट्रैफिक को भी अब जो खबर है उसके मुताबिक ट्रैफिक बहाल कर दिया गया है। और फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ब्रेकिंग एक्टिव में खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। पूर्णिया के डगरुआ थाना के सौरा जावर गांव में बुजुर्ग की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। मृतक का नाम महेंद्र ऋषि बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि महेंद्र ऋषि अपनी जमीन में टाट लगा रहे थे तभी पड़ोसी ने हमला कर उसकी जान ले ली। सीवान में महावीरी अखाड़े के दौरान विवाद हो गया जिसमें एक युवक की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। घटना शहर के मुख्य इलाके पटेल चौक की है। नवादा में युवक को चाकू मारकर लूट की घटना को अंजाम दिया गया है। घटना वारसलीगंज थाना क्षेत्र के बसोचक नहर के पास की है। युवक से मोबाइल और कैश लूट लिए गए। पटना में नशे का धंधा जारी है। नशे के सामानों की तस्करी का धंधा थमने का नाम नहीं ले रहा है। पुलिस ने गांजे की तस्करी के आरोप में पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है। गया में उत्पाद विभाग की टीम ने छापेमारी की और एक कार से 110 किलो गांजा बरामद किया। वहीं मौके से दो तस्कर को गिरफ्तार भी किया गया है। भागलपुर के मुरली गांव से दो बच्चे की मां प्रेमी के साथ फरार हो गई। महिला घर से आधार कार्ड बनवाने के बहाने निकली थी। महिला के पति ने थाने में आवेदन दिया है। पुलिस हेडलाइंस प्रेजेंटेड बाय पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा तो हर रोग दफा। Presented by पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा तो हर रोग दफा। ब्रेकिंग ऑल ओवर पर आपका स्वागत है। न्यूज 18 जे के लिए आप देख रहे हैं ब्रेकिंग एट 10। धर्मशाला में काबू किया गया नकली IPS अधिकारी। जी हां, IPS अधिकारी लेकिन असली नहीं, नकली। और ये नकली IPS अधिकारी काफी समय तक लोगों को धमकाता रहा, उन्हें गुमराह करता रहा, उनसे पैसे की उगाही करता रहा और उनसे जो तस्करी है नशे की उससे जुड़े मामले में भी उनसे जुड़ा रहा। तो धर्मशाला में काबू किया गया नकली IPS अधिकारी विवेक कुमार के तौर पर उसकी पहचान हुई है। नकली IPS अधिकारी की पहचान हुई है विवेक कुमार के तौर पर। खुद को उसने 2016 बैच का IPS अधिकारी बताया था। विवेक कुमार NCB के तहत अंडरकवर अधिकारी बनकर लोगों को कर रहा था गुमराह। कांगड़ा और धर्मशाला में चरस तस्करों पर थी इसकी नजर। इसने चरस तस्करों पर अपनी नजर लगा रखी थी कांगड़ा में और कांगड़ा के साथ साथ धर्मशाला में, और उनको यह गुमराह करता था, उन्हें डराता धमकाता था। और इस तरह से उसने जो है NCB यानी नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड का खुद को अंडरकवर अधिकारी बताया था। उसने कहा था कि वो NCB का अंडरकवर अधिकारी है जो अपनी पहचान जाहिर नहीं करता। धर्मशाला में चरस तस्करों पर इसकी नजर थी। चरस खुद ही पीता था और बेचने का भी काम करता था।
इस बारे में और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता विचित्र। विचित्र, एक बार फिर आपके पास मैं आ रहा हूं और सवाल मेरा विचित्र आपसे यह है कि एक तरफ जहां आईएएस या आईपीएस जो अफसरान होते हैं उनकी काफी जो है डिटेल, काफी सघन जो है ट्रेनिंग होती है, और ऐसे में कोई एक व्यक्ति खुद को आईएएस आईपीएस बताकर कैसे एक लंबे समय तक जो है वो लोगों को गुमराह कर सकता है, इसमें क्या पता चलता है, कहां पर उसे सिस्टम में किस तरह की ऐसी चीजें जिससे उसको उसकी मदद मिलती है? विचित्र, जाहिर सी बात, देखिए वैशाल, कांगड़ा जैसी जगहों पर अगर इस तरह से कोई आदमी सक्रिय है, एक तो क्योंकि उस स्तर का या उस लेवल का उतना बड़ा ये शहर नहीं है जहां जनसंख्या घनत्व बहुत ज्यादा हो या इस तरह की क्रिमिनल एक्टिविटी जो है वो होती रहती हूँ, और यहाँ पर तो ऐसे लोगों की पहचान तो अचानक से हो जाती है, सहज हो जाती है, इसलिए भी क्योंकि यहाँ पर जब भी कोई किसी नए नंबर की गाड़ी आती है या किसी पंजाब गवर्नमेंट की भी या हरियाणा गवर्नमेंट की भी या कोई भी अधिकारी या भारत सरकार इस गाड़ी पे लिखा हो, उस तरह की गाड़ियां अगर यहाँ पर आती है तो आम आदमी की भी नजर उस पर तुरंत चली जाती है, और बात अगर इंटेलिजेंस की करी जाए या फिर बात अगर पुलिस डिपार्टमेंट के खुद की जाए तो उनकी नजर तो जाहिर सी बात है वहां जानी चाहिए। लेकिन हैरत ये है कि कहा ये जा रहा है, जो जानकारी हमें मिली है उसके तहत ये कि ये जो शख्स था, ये जो आरोपी शख्स है जो खुद को अंडर कवर एनसीबी का अधिकारी बता रहा था, वो जो है वो आज से नहीं बल्कि काफी लंबे अरसे से यहाँ पर सक्रिय था। इसकी नजर जो है वो चर्स तस्करों पर थी, और ये चर्स तस्कर जो होते थे उनको काबू करता था और उनके पास से जो है वो चर्स को बरामद करता था, लेता था और फिर उनको छोड़ भी दिया करता था, और इस तरह का इसका ये एक नेक्सस चला रहा था। और अभी कुछ दिन पहले ही जो है वो एक होटल्स में ये काम कर रहा था, और होटल्स में उसने खुद को डिलीवरी बॉय बताया था कि वो किसी नामी कंपनी में जो है वो डिलीवरी बॉय का काम किया करता था, और आजकल उसके पास काम नहीं है, इसलिए काम की एवज में या काम के धंधे के लिए जो है वो यहाँ हिमाचल प्रदेश में आया है, और ये खुद का रहने वाला जो है वो तो महाराष्ट्र का, ऐसी इसकी यहाँ पर इस खुलासा ये हुआ है कि महाराष्ट्र का रहने वाला विवेक कुमार इसका नाम है। तो इसने ये जब उस होटल में आया तो होटल के किचन में ये काम करने लगा, और होटल के किचन में काम करने के दौरान जो है अपने पास से जो है वो सुना ये भी जा रहा है कि पिस्टल लेके आता था, तो उस पर जो है वो जो बाकी के होटल के जो स्टाफ था, कर्मचारी थे, उनको संदेह हुआ कि ये एक सामान्य सा कर्मचारी जो है, सामान्य सा आदमी जो है, ये अपने साथ पिस्टल कहां से ला रहा है, तो उसके पास लाइसेंस है कि नहीं है, तो इसने खुद को फिर आईपीएस अधिकारियों के सामने बताया। तो इसको देखते हुए जो है, क्योंकि जो गाड़ी भी लेकर आता था, साथ ही साथ ये गाड़ी भी इसके पास जो थी वो गुजरात नंबर की गाड़ी थी और बड़ी गाड़ी थी, तो डार्क ब्लू कलर की इनफैक्ट वो गाड़ी थी, और उस पर सभी की नजर वहां जाती भी थी, होटल के बाहर वो खड़ी भी रहती थी, तो लेकिन किसी को ये संदेह नहीं हुआ कि इस तरह को कोई शख्स जो है वो यहाँ पर एक काम कर रहा है अंडर कवर, खुद को एनसीबी का अधिकारी ये बताता है। हालांकि उसकी गाड़ी पर जो है वो इस तरह के तमाम स्टिकर्स लगे हुए हैं, तमाम आइडेंटिटी कार्ड भी उसने लटका कर रखा हुआ था, ये भी पुलिस को यहाँ पर बरामद हुआ है। तो फिर उसकी जो शिकायत थी इन लोगों की ओर से, जो होटल स्टाफ था उनकी ओर से जो है वो इंटेलिजेंस को दी गई, और इंटेलिजेंस की ओर से संपर्क साधा गया फिर पुलिस स्टेशन में, और पुलिस स्टेशन की ओर से फिर इसके ठिकाने पर जब दबिश दी गई तो वहां फिर चौंकाने वाले वाकयात जो है वो सामने आए हैं, और वहां पर जो है देखिए किस तरह से फर्जी आइडेंटिटी कार्ड उससे उसके पास से बरामद हुए हैं और कुछ दस्तावेज उससे बरामद हुए हैं, तो उन तमाम सारे दस्तावेजों को अब जो है वो पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है और तफ्तीश जारी कर दी है। और सुनने में तो ये भी आ रहा था कि कुछ दिनों से कुछ यहाँ के अन्य साथियों को भी अपने साथ लेकर जो है वो काम कर रहा था, या फिर हो सकता है कि इसके तार जो थे वो बाहर के किसी और अन्य लोगों के साथ थे, क्योंकि अकेला शख्स इतना काम नहीं कर सकता, तो इस तरह की पूछ पड़ताल जो है वो चल रही है, और आगे क्या कुछ रहता है ये इस पर हमारी सब नजर है कि आखिरकार पुलिस अब आगे आने वाले टाइम में पूछ पड़ताल के बाद क्या खुलासा करती है, तो ये जो है वो वाकई ये देखने वाला विषय रहने वाला है। विशाल जी, आपने बताया कि वो जो है उसकी गाड़ी का नंबर, उसके पास पिस्टल, ये तमाम ऐसी चीजें हैं जिससे जो लोग हैं जो उसके संपर्क में आ रहे थे उन्होंने शायद कहीं ना कहीं ये मान लिया कि जरूर ये कोई जैसा ये कह रहा है वैसा ही शादी है, क्योंकि उसने खुद को एनसीबी का अंडर कवर अधिकारी बताया था। मेरा सवाल वही था कि इतनी हिम्मत किसी में कैसे आ जाती है? विचित्र, छोटा सा चाहूंगा विशाल, हैरत की बात है। हालांकि इस तरह के वाकयात जो है वो बड़ी स्टेट में जो है सामने आना कोई नई बात नहीं है, लेकिन हिमाचल प्रदेश जैसी एक शांत प्रिय स्टेट में, एक छोटी सी स्टेट में जो है इस तरह का वाकयात अपने आप में बहुत चर्चा का विषय बन जाता है। लेकिन देखिए बाहर से ये लोग आते हैं, यहाँ पर ये अपना अपना जो है वो नेक्सस फैलाते हैं और इस तरह के
इस तरह की हिम्मत दिखाते हैं, दांत देनी पड़ेगी इस तरह की इनकी इनके हिम्मत की कि इस तरह से ये लोग आखिर कहां से ये सब इतनी सोच कहां से ये लोग लाते होंगे, और ये भी नहीं देखते हैं कि जब ये पकड़े जाएंगे तो उसका अंजाम क्या होगा, या शायद हो सकता है कि उन अंजाम को इनको पहले ही मालूमात होती है कि अंजाम उनका क्या हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि क्योंकि जो हार्डकोर स्टेट है यानी बाहर की जो स्टेट होती है जैसे यूपी बिहार या महाराष्ट्र जैसी या बड़ी दूसरी स्टेट की बात की जाए तो वहां से जो पुलिस का जो रवैया होता है या पुलिस का जो ट्रीटमेंट होता है आरोपियों के साथ ये उनके जहन में ऑलरेडी होता हो या इनके ये पहले से ही वहां पर इस तरह के काम करते हो या करके आए हो, और आज हिमाचल में हिमाचल की लिहाज से या हिमाचल की तासीर की लिहाज से जो है वो यहाँ की पुलिस के रवैये को भी ये लोग समझते हो कि ऐसा ही उनके साथ रवैया रहेगा या उस तरह या आसानी से ये निकल जाएंगे, ये शायद हो सकता है ये पहले ही इन तमाम सारी बातों को स्टडी करके आते हैं और उसके बाद ही इस तरह की हिम्मत ये दिखा पाते हैं। विशाल चलिए बहुत शुक्रिया आपका, जो भी आपने कुछ बताया है जाहिर है कि एक आम नागरिक भी कुछ ऐसा ही सोचता होगा, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि आखिर एक के बाद एक ऐसे बहरूपिये क्यों सामने आ रहे हैं और क्यों एक के बाद एक इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं, क्या इसके पीछे भी कोई एक मुनज्जम कोई सोच है कोई साजिश है, क्योंकि जब तक ये प्रकाश में आते हैं जब ये पकड़े जाते हैं तब तक तो शायद ये कितने को चूना लगा चुके होते होंगे और कितने का के बारे नियारे कर चुके होते होंगे, तब आखिर उसकी उसमें शराकत दार उसमें हिस्सेदार कौन कौन होता है, असल सवाल तो ये है। अगली खबर, रोहडू के चिड़गांव में खाई में गिरा टिपर और इस घटना में 3 मजदूरों की मौके पर मौत हो गई जबकि 5 अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। ये खबर आपको दे रहे हैं, एक ये काफी दर्दनाक खबर कही जा सकती है। रोहडू के चिड़गांव में, हिमाचल प्रदेश के रोहडू के चिड़गांव में ये घटना घटी है जहां खाई में एक टिपर गिर गया और इस टिपर के गिरने से इसमें 3 मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई जबकि 5 अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। और G20 शिखर सम्मेलन में पीएम से मिले सीएम, विशेष राहत पैकेज देने की अपील की। मुझे लगता है कि पीएम से मुलाकात के दौरान सीएम से कुकी ये शायद दूसरी या तीसरी बार है कि जब उन्होंने खुद से पीएम से हिमाचल प्रदेश में इसे आपदा घोषित करने की मांग की है। G20 शिखर सम्मेलन में पीएम नरेंद्र मोदी से सीएम सुखेंद्र सुक्खू ने जब मुलाकात की तब उन्होंने विशेष राहत पैकेज देने की, हिमाचल प्रदेश के लिए विशेष राहत पैकेज देने की पीएम से अपील की है। आपदा से उबरने के लिए उन्होंने मदद मांगी है। पीएम मोदी ने सीएम सुक्खू की मांग सुनी, प्रदेश हित के मुद्दों को ध्यानपूर्वक सुना, मांगों पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करने का भरोसा दिया। हमारे साथ राजेंद्र जुड़ चुके हैं इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ। राजेंद्र, इस खबर पर और क्या हम अपने दर्शकों को बता सकते हैं? पीएम से सीएम मिले, पहले भी मिले थे, पीएम से सीएम ने कहा कि हिमाचल को मदद की दरकार है, पहले भी कहा था, पीएम से सीएम मिले और पीएम ने कहा, पीएम ने इस पर सहानुभूतिपूर्वक का इस विषय पर सुनने की जो है बात कही है, इस विषय पर ध्यान देने की बात कही है, यहां से उम्मीद की किरण कहां पर है? विशाल, हिमाचल प्रदेश में आपदा से इस बार भारी नुकसान हुआ है, 400 से अधिक लोगों की जान चली गई है, इसके अलावा 13,000 के करीब लोग बेघर हो गए हैं, या तो उनके मकान जमींदोज हो गए हैं या फिर रहने लायक ये मकान नहीं बचे हैं। 12,000 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति का नुकसान अभी तक आंका गया है सरकार की तरफ से, लोगों का जो निजी नुकसान है वो कहीं अधिक है। तो ऐसे में लगातार हिमाचल प्रदेश की सरकार को उम्मीद है कि केंद्र की तरफ से अतिरिक्त आर्थिक सहायता मिले, जो बार बार मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह भी कह रहे हैं और इसको लेकर लगातार बात भी केंद्र सरकार से की जा रही है। कल शाम को मुख्यमंत्री की मुलाकात हुई प्रधानमंत्री से, मौका तो G20 शिखर सम्मेलन का था, लेकिन इस दौरान मुलाकात में अब हिमाचल प्रदेश की चर्चा में मुख्यमंत्री ने तमाम चीज़ों से प्रधानमंत्री को अवगत कराया और जिस स्थिति से इस वक्त हिमाचल प्रदेश गुजर रहा है, खासकर सड़कें तमाम बाधित हो गई हैं, जगह जगह लैंडस्लाइड हुए हैं, हालांकि यातायात सुचारू जरूर प्रदेश सरकार की तरफ से किया जा रहा है लेकिन टेम्परेरी बेसिस पर है, जैसे ही बारिश हो रही है लैंडस्लाइड हो रहे हैं, मार्ग दोबारा से बंद हो रहे हैं, यही स्थिति पूरे प्रदेश में है। एप्पल सीजन अपने पीक पर है, इसके अलावा फ्रूट और वेजिटेबल्स का बिजनेस पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है सड़क मार्ग बंद होने से, तो ऐसे में प्रधानमंत्री ने
आश्वासन जरूर मुख्यमंत्री को दिया है, जैसा कि मुख्यमंत्री की तरफ से कहा गया, और एक विस्तृत चर्चा इस दौरान हुई है। सबसे बड़ी बात विशाल इस पूरे मसले पर यह है कि मुख्यमंत्री की खुद प्रधानमंत्री से सीधे तौर पर मुलाकात हुई है, और सीधे तौर पर मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री को पूरी स्थिति से अवगत कराने में सफल भी रहे, और मुख्यमंत्री की तरफ से कहा गया कि इत्मीनान से प्रधानमंत्री की तरफ से तमाम बातों को सुना भी गया है। तो अब राहत की उम्मीद जरूर प्रदेशवासियों को भी है और प्रदेश सरकार को भी है कि केंद्र सरकार की तरफ से जिस प्रकार औद्योगिक पैकेज पिछले दिनों दिया गया था, उसी तर्ज पर कोई आपदा से जूझने के लिए या तो पैकेज केंद्र सरकार की तरफ से मिले या फिर अब इस आपदा को राष्ट्रीय आपदा घोषित किया जाए, ताकि प्रभावितों को भी अब अच्छे से मुआवजा मिल पाए, सही मुआवजा मिल पाए, और जो अब व्यवस्था हिमाचल प्रदेश की बुरी तरह से डगमगाई हुई है उसको सुचारू रूप से पटरी पर लाया जाए। तो अब उम्मीद जरूर जगी है प्रधानमंत्री से मुलाकात मुख्यमंत्री की जिस तरीके से हुई है कि कुछ सहायता केंद्र सरकार से मिलेगी, उसको लेकर लगातार कोशिशें भी की जा रही हैं प्रदेश कांग्रेस की तरफ से भी और प्रदेश सरकार की तरफ से भी। हालांकि भाजपा भी अपने दावे अपनी तरफ से कर रही है, केंद्र सरकार की तरफ से जो हिमाचल प्रदेश के ड्यूज बनते थे वो समय से पहले अदा किए गए, उसको जिक्र किया जा रहा है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के हिमाचल दौरे और उस दौरान उनके द्वारा की गई घोषणाओं और जितने भी एनएच और जो राष्ट्रीय मार्ग उनकी मुरम्मत और रखरखाव का दोबारा से जल्द शुरू करने का आश्वासन नितिन गडकरी की तरफ से दिया गया है। तो राजनीतिक दल अपने अपने दावे कर रहे हैं, लेकिन उम्मीद जरूर जगी है प्रधानमंत्री से मुख्यमंत्री की मुलाकात की। अब देखना होगा कि क्या रिजल्ट इसका रहता है, आने वाले दिनों में हिमाचल प्रदेश को किस प्रकार की सहायता केंद्र की तरफ से मिलती है, प्रधानमंत्री की तरफ से मिलती है। अब आप इसके ऊपर सबकी निगाहें जरूर टिकी हुई हैं, और मुख्यमंत्री इसी बात को लेकर आप हिमाचल से रवाना हुए थे। हालांकि आप निमंत्रण राष्ट्रपति की तरफ से G20 में शामिल होने को लेकर था, और इसको लेकर मुख्यमंत्री दिल्ली गए थे, लेकिन अब जैसे ही उनको मौका मिला वैसे ही प्रधानमंत्री से मुलाकात हुई, और मुलाकात के दौरान सीधे मुद्दे की बात हिमाचल प्रदेश में आपदा से केंद्र सरकार किस प्रकार सहायता कर सकता है, और जो डिमांड थी हिमाचल प्रदेश की वास्तुस्थिति थी उससे मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री को अवगत कराया है, और उम्मीद जरूर प्रधान मुख्यमंत्री को भी है और प्रदेश की जनता को भी है कि केंद्र की तरफ से कोई बड़ी सहायता, कोई आर्थिक पैकेज या फिर राष्ट्रीय आपदा, इस आपदा को घोषित किया जाए, जैसा कि मांग कांग्रेस लगातार कर रही है उसको लेकर है विशाल जी। राजेंद्र बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। तो सीएम सुखो ने जो सवाल किया है पीएम से, जो पहले बताया है कि इससे पहले भी मैंने आपको बताया कि एक बार वो मुलाकात कर चुके हैं सीएम सुखो, और जब उन्होंने बाबता इसी बात को लेकर वो दिल्ली गए थे, और दिल्ली के 2 से 3 दिनों के दौरे के दौरान वो पीएम से भी मिले थे और कई केंद्रीय मंत्रियों से भी मिले थे, और तब उन्होंने पीएम से बाबता इस बात की मांग की थी कि इसे प्राकृतिक आपदा घोषित किया जाए। और उसके बाद ये एक और मौका था जब G20 समिट के दौरान जितने भी राज्य के मुख्यमंत्री हैं, क्योंकि तमाम मुख्यमंत्री आमंत्रित थे और ये राष्ट्रपति की तरफ से आवेदन आमंत्रित किया था, तो इस मौके पर भी जब सीएम सुखो ने पीएम से मुलाकात की तो सीएम सुखो ने पीएम को ये बात बताई कि किस तरह से हिमाचल प्रदेश में आपदा जो है वो उसमें एक तरह से फंसा हुआ है हिमाचल प्रदेश, और ऐसे में एक विशेष कोई आर्थिक मदद या इससे आपदा से जुड़ी हो या फिर विशेष पैकेज हो, उसका उन्होंने पीएम से एक बार फिर से अपील की है। और पीएम ने बहुत ही सहानुभूतिपूर्वक, जैसे कि खबरें उसके मुताबिक, बहुत ही सहानुभूतिपूर्वक इस पर विचार करने का भरोसा दिया है। और अब आगे बढ़ेंगे एक और अहम खबर की तरफ। आपदा की मार झेल रहे हिमाचल प्रदेश विधानसभा का मानसून सत्र 18 सितंबर से शुरू होगा। मानसून सत्र 25 सितंबर तक चलेगा, यानी 18 सितंबर से शुरू होगा और 25 सितंबर तक चलेगा। सत्र में कुल 7 बैठकें होंगी। इस बार ऐसा होगा कि शनिवार को भी सत्र लगेगा। अभी तक विधायकों ने विधानसभा सचिवालय को, जो अब तक का डेटा है उसके मुताबिक, अब तक विधायकों ने विधानसभा सचिवालय को 523 तारांकित, यानी हाईलाइटेड जिसको हम कह सकते हैं, तारांकित प्रश्न और 160 अतारांकित प्रश्न और 13 नोटिस भेज दिए। मौजूदा सुखो सरकार का यह पहला मानसून सत्र होगा। जी हां, मौजूदा सुखो सरकार का यह पहला मानसून सत्र होगा। विधानसभा सचिवालय ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी है। और वहीं दूसरी तरफ खबर यह भी है कि विपक्ष भी जो है इसको लेकर के लगातार जो है अपनी स्ट्रैटेजी बना रहा है। और फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।
पूर्णिया के डगरुआ थाना के सवारा जावर गांव में बुजुर्ग की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। मृतक का नाम महेंद्र ऋषि बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि महेंद्र ऋषि अपनी जमीन में टाट लगा रहे थे, तभी पड़ोसी ने हमला कर उसकी जान ले ली। सीवान में महावीर अखाड़े के दौरान विवाद हो गया, जिसमें एक युवक की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। घटना शहर के मुख्य इलाके पटेल चौक की है। नवादा में युवक को चाकू मारकर लूट की घटना को अंजाम दिया गया है। घटना वारसलीगंज थाना क्षेत्र के बसोचक नहर के पास की है। युवक से मोबाइल और कैश लूट लिए गए। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है न्यूज 18 JKLH पर। आप देख रहे हैं ब्रेकिंग एट 10, मैं हूं विशाल। बांदीपुरा से बड़ी खबर है। नौगाम सुंबल में एक ड्रग तस्कर गिरफ्तार किया गया है। प्रतिबंधित मादक पदार्थ भी बरामद किया गया है। उसके कब्जे से NDPS अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। एक बार फिर आपको बता दें, खबर यह है जम्मू कश्मीर के बांदीपुरा से यह खबर है। इस खबर के मुताबिक नौगाम सुंबल में एक ड्रग तस्कर गिरफ्तार किया गया है। तो ड्रग तस्कर गिरफ्तार किया गया है नौगाम सुंबल में। लगातार कोशिश जारी है कि किसी भी तरह से ड्रग्स का ये जो फैलाव है, इसका जो चेन है, चाहे वो इस्तेमाल करने वालों का या इसको जो इसके व्यापार से जुड़ चुके हैं उनका, उसको जो है चोट पहुंचाया जाए। बांदीपुरा से बड़ी खबर है, नौगाम सुंबल में एक ड्रग तस्कर गिरफ्तार किया गया है। इसके पास से प्रतिबंधित यानी कंट्राबैंड जो है वो मादक का पदार्थ बरामद किया गया है। NDPS अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। NDPS यानी नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस एक्ट के तहत, नारकोटिक्स ड्रग्स एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। और फिर खबर हिमाचल से है। मंडी के सदर उपमंडल के तहत आने वाले सांबल गांव का 22 साल के नीतीश आपदा का दंश झेल रहे हैं। उन्हें घायल मां के उपचार के चलते अपनी बहनों के साथ अस्पताल में शरण लेनी पड़ी है। वहीं पत्नी, बहन और बेटी अभी तक लापता हैं। मां का 3 बार ऑपरेशन करके टांग को घुटने से ऊपर तक काटा जा चुका है। 28 दिनों से घायल मां मेडिकल कॉलेज नेरचौक में उपचाराधीन है। बीते 14 अगस्त की सांबल गांव में नीतीश के घर पर नाले का भारी मलबा आ गिरा था, जिसके मलबे पत्नी मोनिका, बहन रविता और 6 माह की दुधमुही सानिया पर मलबा गिरा था, जबकि मां रचना देवी, नीतीश और उसकी 2 बहनें किसी तरह बच गई। नीतीश ने सरकार और प्रशासन से उसे सुरक्षित आश्रय देने की गुहार लगाई है, ताकि वह अपनी घायल मां को वहां पर रख सके और अपने लापता परिवार की खोज शुरू कर सके। उसमें बादल फटा था और मेरा घर दब गया। उसमें हम 7 लोग थे, उसमें 2 घायल है, मम्मी जी है मेरे और सिस्टर है घायल थे, हम 2 सेफ हैं और मेरी एक मिसिज, एक बेटी मेरी, एक सिस्टर, वो अभी तक दबे हैं, उनका रेस्क्यू चला है, प्रशासन तो हेल्प कर रहा है। जो घायल थे उनकी क्या स्थिति? उनकी स्थिति, 3री बार ऑपरेशन हुआ है संडे को और उनका यहाँ पाँव कट दिया है ऊपर से, अब 3री बार इन्फेक्शन फैल रहा था, अब तो ठीक है फिलहाल। तो हम रह रहे थे हॉस्पिटल में ही है, डेली मैं अप डाउन करता हूँ, 26 दिन हो गए मेरे को अप डाउन डेली करता हूँ, मैं हॉस्पिटल में ही रहते हैं फिलहाल। तो मेरी यही सरकार से ही विनती है, मतलब मेरे को रहने का जल्द से जल्द किया जाए, जमीन का भी दिलाया जाए मेरे को जल्द से जल्द, और मेरे को रहने के लिए दिक्कत होगी, हॉस्पिटल से छुट्टी होगी तो मैं कहाँ जाऊंगा, मेरे पास तो कुछ नहीं है, बर्बाद सब कुछ। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे संवाददाता वीरेंद्र। वीरेंद्र, बड़ी दर्द भरी कहानी है, लेकिन चूंकि मुझे लगता है कि ऐसे हालात का सामना हिमाचल प्रदेश में कई लोगों को करना पड़ रहा होगा, फिलहाल हमें इस बारे में बताएं कि क्या इनकी सबसे बड़ी परेशानी फिलहाल क्या है और सरकार की मदद किस स्तर पर इनको मिल पा रही है।
देखिए, अगर नितेश के परिवार की सबसे बड़ी परेशानी की बात करें तो इस वक्त ये परिवार दो प्रकार की परेशानियों से जूझ रहा है। एक, इस परिवार के तीन सदस्य जो अभी तक मलबे में दबे हुए हैं, जिनके शव अभी तक नहीं मिल पाए हैं, जिसमें नितेश की धर्मपत्नी है, एक उसकी बहन है और एक मात्र 6 महीने की छोटी सी बच्ची है। ये तीन शव अभी तक दबे हुए हैं। प्रशासन की तरफ से 1 महीना लगातार हो गया है इस बात को लेकर विशाल, यहाँ पर लगातार जो है वो उनके लिए सर्च ऑपरेशन चलाया गया है। जहां जहां पर नितेश कह रहा है कि यहाँ पर ढूंढिए, वहां पर मशीन लगाई जा रही है और वहां पर ढूंढने की कोशिश की जा रही है। मलबे में दबा हुआ नितेश का घर भी मिल गया है लेकिन वो शव नहीं मिल पा रहे हैं। और दूसरी व्यथा जो इस परिवार की है वो ये है कि जो परिवार के दो सदस्य है, इसकी जो माँ है और एक बहन है, वो इस हादसे में जो गंभीर रूप से घायल हुए हैं और उनका मेडिकल कॉलेज नेर चौक में उपचार चल रहा है। और उपचार के दौरान पांव का इन्फेक्शन इतना बढ़ गया कि 3 मरतबा ऑपरेशन करना पड़ा है और आप ये मान के चलिए घुटने से ऊपर तक पांव जो है वो काट दिया गया है इनकी माँ का। जो बहन है उसकी स्थिति सामान्य बनी हुई है। और तीसरे, इस परिवार के पास अब ये समस्या आन खड़ी हुई है कि जब इन्हें अस्पताल से छुट्टी होगी तो अस्पताल से छुट्टी होने के बाद ये कहाँ जाएंगे। अभी तो चलो माँ का उपचार हॉस्पिटल में चला हुआ, माँ एडमिट है तो इसलिए अपनी दो बहनों के साथ नितेश खुद वहीं पे हॉस्पिटल में जो है वो रातें गुजार रहा है, वहीं पर ही रह रहा है। लेकिन जब हॉस्पिटल से छुट्टी हो जाएगी, जब डॉक्टर कहेंगे कि अब आप ठीक है, अब आप घर पर अपना स्वास्थ्य लाभ दीजिए और यहाँ से जब छुट्टी कीजिए, तो फिर नितेश कहाँ जाएगा। हालांकि इस संदर्भ में हमारी डीसी मंडी से बात हुई है, उन्होंने कहा है कि जब तक नितेश का परिवार चाहेगा कि सर्च ऑपरेशन जारी रहे तब तक वो सर्च ऑपरेशन जारी रहेगा। और दूसरी बात, प्रशासन ने इस परिवार को एश्योर किया है पूरे तरीके से कि अगर जब भी इन्हें हॉस्पिटल से छुट्टी होगी तो इनके रहने खाने की जितनी व्यवस्था है वो प्रशासन की तरफ से की जाएगी। इस प्रकार की एश्योरेंस परिवार को दी गई है और आर्थिक मदद भी इस परिवार को मुहैया करवाई गई है। लेकिन आप ये देखिए कि एक परिवार है, किस प्रकार से आपदा का दंश ये परिवार झेल रहा है। एक तरफ परिवार के लोग हैं वो दबे हुए हैं, उनके शव नहीं मिल रहे हैं, दूसरी तरफ हॉस्पिटल में माँ का उपचार चल रहा है, बहन का उपचार चल रहा है, पांव को जो है वो घुटने से ऊपर तक काट दिया गया, और तीसरी तरफ रहने के लिए आसरा भी कोई नहीं है। तो हिमाचल प्रदेश में जैसे प्रसार अभी आप कह रहे थे कि एक निदेश ही नहीं है, बहुत से ऐसे लोग हैं जो आपदा के इस दंश को जो वो झेल रहे हैं, जिनके घर चले गए हैं, अपने उनसे बिछुड़ गए हैं, सब कुछ हो चुका है। तो उन्हीं में से एक नितेश की भी कहानी है और नितेश को भी उम्मीद है कि सरकार और प्रशासन उसके लिए जितनी मदद कर रही है आगे भी इससे ज्यादा मदद जो है वो उसे मुहैया करवाई जाएगी। जी प्रसाद जी, वीरेंद्र एक सवाल यहाँ पर ये भी है कि ये जहां तक मुझे याद आ रहा है ये घटना जो है बादल फटने की और जब इनका घर दब गया था उस मलबे में, फिर इनके घर के लोग दब गए थे, मुझे लगता है तकरीबन ये 3 हफ्ते हो गए होंगे या शायद उससे ज्यादा। तो क्या नितेश को अभी ये आशा है, अभी उम्मीद है कि उनके जो परिवारजन जो अभी लापता हैं वो उनको ढूंढ पाने में कहीं ना कहीं कामयाब हो जाएंगे और शायद वो उन्हें जीवित मिल जाए? जी बिल्कुल विशाल, कह सकते हैं कि जब भी परिवार का कोई सदस्य, आपको पता है कि आपको इस दुनिया में नहीं रहा है और उसके शव को जो है वो आपने प्राप्त करना है और अपने जो आपकी रीति रिवाज है उसके तहत आपने फिर अंतिम संस्कार करना है, तो उसी उम्मीद के साथ ये परिवार भी जो है वो अपनों की तलाश करने में यहाँ पर लगा हुआ है। प्रशासन की तरफ से पूरा सहयोग दिया जा रहा है, मशीनरी यहाँ पर डिप्यूट की गई है जो लगातार जहाँ पर नितेश कह रहा है कि यहाँ पर आप सर्च चलाइए, यहाँ पर आप खुदाई कीजिए, हो सकता है कि यहाँ दबे हों, जहाँ जहाँ पर नितेश कह रहा है वहाँ वहाँ पर जो है वो प्रशासन की मशीनरी जो है वो लगातार सर्च ऑपरेशन चला रही है। लेकिन विडंबना ये है कि उनका अभी तक कोई भी पता जो है वो नहीं लग पाया है, उनका कोई सुराग जो है अभी तक नहीं मिल पाया है। हर दिन जो है नितेश उस रात को हॉस्पिटल चला जाता है, सुबह जो है वो हॉस्पिटल से फिर अपने गाँव सांबल पहुंच जाता है, दिन भर वहां सर्च ऑपरेशन के लिए खड़ा रहता है, मशीनों को वहां पर जो सर्च ऑपरेशन कर रही जो मशीनें हैं उनको कहता है कि यहाँ ढूंढिए। लेकिन दिन भर जब शाम ढलने की बारी आती है तो फिर नितेश जो मायूस होकर जो वो दोबारा हॉस्पिटल चला जाता है, क्योंकि रात उसे वही बितानी पड़ती है। तो इस प्रकार की विडंबना के साथ ये परिवार जो अपनी जिंदगी काट रहा है। अब इनको उम्मीद तो है लेकिन प्रशासन की तरफ से कहा गया है जब तक नितेश चाहेगा तब तक सर्च ऑपरेशन चलेगा। अगर नितेश सर्च ऑपरेशन बंद करने के लिए कह देता है तो उसके बाद फिर क्लेम सेटल करने का जो प्रोसेस है उसे बढ़ा दिया जाएगा और प्रति व्यक्ति के हिसाब से जो एक सरकारी तौर पर जो एक मुआवजा बनता है, आई थिंक 4.5 लाख रुपए प्रति व्यक्ति के हिसाब से मुआवजे की जो है वो उसमें उस तरीके से एम्पलमेंट की गई है, तो उस हिसाब से जो है फिर नितेश को मुआवजा देने का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। जी विशाल, बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र तमाम जानकारी के लिए। तो ये स्थिति है, एक तरफ माँ जो है वो बीमार हैं, अस्पताल में हैं, उनके पैर का 2-3 बार ऑपरेशन हो चुका है, दूसरी तरफ जो पत्नी है और बच्ची है उनमें से कुछ लोग जो घर के लोग हैं वो लापता हैं, लेकिन उम्मीद का दामन जो है उन्होंने नहीं छोड़ा है और उन्हें उम्मीद है कि जैसे ही मौका मिलेगा वो जो तलाश है अपने परिवारजनों की उसको और तेज करेंगे और कहीं ना कहीं उन्हें इसमें कामयाबी मिलेगी, ऐसी वो आशा रखते हैं।
आगे बढ़ेंगे और एक अहम खबर है, राष्ट्रपति भवन में सऊदी क्राउन प्रिंस का स्वागत, सऊदी क्राउन प्रिंस को गार्ड ऑफ ऑनर। पीएम मोदी से आज 11 बजे होगी मुलाकात, पीएम मोदी से आज 11 बजे मुलाकात होगी और हैदराबाद हाउस में ये मुलाकात होनी है। इसकी जो जो लोकेशन है, जो मीटिंग जहां होनी है वो होगी हैदराबाद हाउस में। तो ये इस वक्त ये हम खबर आपको दे रहे हैं। खबर के मुताबिक जो क्राउन प्रिंस हैं सऊदी अरब के, उनकी और पीएम नरेंद्र मोदी के बीच आज मुलाकात होनी है। राष्ट्रपति भवन में सऊदी क्राउन प्रिंस का स्वागत किया जा रहा है, ये आप तस्वीरें देख रहे हैं, और सऊदी क्राउन प्रिंस को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है। पीएम मोदी से आज 11 बजे मुलाकात होनी है, हैदराबाद हाउस में यह मुलाकात होगी। ये मीटिंग जो होगी पीएम मोदी से वो होगी हैदराबाद हाउस में, दिल्ली स्थित हैदराबाद हाउस में ये मीटिंग होगी। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।